कारण आपको किसी ने दिल से याद किया है, कृपया अपना फोन रिसीव कीजिए। हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आपको ऐसे ही रिंगटोन बनवाने के लिए अपना नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ताकि हम आपके नाम की रिंगटोन बना सकें। धन्यवाद।